ये जी कबाब बन के आ रहे हैं। ये जी इसके पीसेस हो रहे हैं। अच्छा, जो फ्राई किया, जो ग्रिल किया हुआ उसके पीसेस कर रहे हैं ना। ये 3 थाइयाँ हैं, ये पीस करके इसको फिर ये इसके अंदर डाल रहे हैं। ठीक है। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू अनदर सुपरली अमेजिंग एंड डिलीशियस वीडियो वंस अगेन। दिस इज़ द सेकंड एपिसोड ऑफ गुजरावाला। अभी रात का टाइम है और हम इसमें मौजूद है गुरु नानकपुरा स्ट्रीट फूड के अंदर, जहाँ पे हमने अभी सुबह नाश्ता किया है। उसी जगह पे हम रात को खाना खाने के लिए आए। यहाँ पे है नज़ीर टिक्का शॉप। यहाँ से हम जो है टिक्के की कढ़ाई स्पेशल का बटर चिकन है वो ट्राई करेंगे, और इसके सामने एक दो दुकानें और भी, उनको भी थोड़ा विजिट करेंगे। उसके बाद हम जाएंगे अकबर टिक्का के ऊपर, वहाँ से हम बीफ टिक्का और बीफ कढ़ाई वगैरह ट्राई करेंगे, जहाँ वहाँ पे जो भी बारबेक्यू में मिल रहा होगा वो ट्राई कर लेंगे। तो अभी इसको स्टार्ट करते हैं। ये गुरु नानकपुरा स्ट्रीट फूड है। ये सामने घंटाघर है, इस साइड से घंटाघर है। घंटाघर से आप इस तरफ को आएंगे तो ये हाजी अब्दुल गनी अमृतसर श्री पाए वाले के बिल्कुल साथ ही नज़ीर टिक्का शॉप है। और ये जो है ना, यहाँ पे और भी चीज़ें चल रही हैं। ये साथ ही फिश की शॉप है, इनके पास भी चेक कर लेते क्या है इनके पास। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है जी। क्या है आपके पास? मछली है सिर्फ? बस मछली है? अच्छा, मछली और चरगा भी आपके पास? अच्छा, ये कौन सी मछली है? रोहू मछली है। ये सिर्फ बेसन वाली है ना? बगैर बेसन के भी होते हैं। किस तरह किलो दे रहे हैं ये? अच्छा, ये जी मछली है यहाँ पे। सही हो गया। अच्छा, चरगे को भी यही मसाला लगाते हैं? चरगे का नहीं, जो ऊपर जो बेसन वगैरह लगाते हैं वो यही है या अलग है? सेम चीज़ है ना? अच्छा, सेम बेसन आप उसको भी लगाते हैं, इसको भी लगाते हैं। और ये क्या चीज़ है? ये चिकन दाबू है। ये जी बनाने लगे ये। सर जी, ये है मंगला फ़िश पॉइंट। यहाँ से भी हमने फ़िश देख रहे थे। यहाँ पे इसके बिल्कुल सामने ना ये है नज़ीर, तो इनके पास चलते हैं अभी ज़रा। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाईजान? मसरूफ़ लग रहे हैं। ये क्या बन रहा है? ओह, दिखाओ ज़रा। वाह, क्या बात है। ये क्या चीज़ है? ये मक्खन वाले लेग पीस। मक्खन वाले लेग पीस हैं। पहले आपने ये बना के रखे होते हैं? सादा बारबेक्यू में बनाएंगे। अच्छा, फिर इसके पीसेस होंगे, इसके ऊपर इसमें बटर डालेंगे, फिर बटर में फ्राई होगा। अच्छा, ऐसे रेडी होगा। इसके ऊपर काली मिर्ची डालेंगे। हाँ हाँ यार, अभी तो सुन के मेरे मुंह में पानी आ रहा है। अभी मैं क्या करूँगा खाने के बाद? आप है जी यहाँ पे ऑनर? माशाल्लाह, क्या नाम है आपका? मेरा नाम इमरान नज़ीर। अच्छा, नज़ीर साहब वालिद साहब थे आपके? ठीक ठीक है, सही होगा। ओके, अब मैं एक मतलब हैक की जो मैं बताता हूँ, फिर हैक बता लेंगे। अच्छा, मैं हैक बता दूँ। जो महीने होते हैं ना, अगस्त, जून, जुलाई और अगस्त में, इन महीनों में चिकन खास तौर पर आपको चेक करके खाना चाहिए, क्योंकि ये महीने लोग टेम्परेचर नहीं उतना मुनासिब रख सकते। हाँ, अक्सर बरसात की चिकन वजह जो से, है वो खराब हो जाता है। नमी की वजह से। तो आप लोगों ने मतलब देखा होगा कि अक्सर चिकन के अंदर से भी स्मेल भी आती है, उसकी यही वजह होती है। तो ये महीने जरूर, अगर चिकन आप खा रहे हैं बाहर तो उसको जरूर लो जी, फ़ायदा हो गया, हैक पता लग गया। करें आप उसको। सही हो गया। जज़ाकल्लाह। लगी है, ये मक्खन आ गया, ये अब मेरे भी बाहर ये आ गया और ये जी इसके पीसेस हो रहे हैं। अच्छा, जो फ्राई किया, जो ग्रिल किया हुआ उसके पीसेस कर रहे हैं ना। ये 3 थाइयाँ हैं, ये पीस करके इसको फिर ये इसके अंदर डाल रहे हैं। ठीक है। ये जो पक रहा है इसके ऊपर, ये कितनी देर पकता है? ये तकरीबन 10 मिनट पकेगा। 10 मिनट, 10 10 मिनट लगेंगे। ठीक है। अगर इसमें सेक का कमी पेशी होगी तो 2-4 मिनट ज़्यादा लगेंगे, वरना 10 मिनट जो है ना ये बटर आ रहा है। पक जाएगा। ओके, माशाल्लाह। अच्छा यार, सारी चीज़ अपनी जगह ठीक है। ये जो इसमें से अरोमा उठ रहा है ना इसका, ये जो मतलब जो पतीला है इन्होंने रखा हुआ है, जो सॉस पैन इसके अंदर पका रहे हैं उसको, उसमें से जो खुशबू उठ रही है, और ख़ासतौर पर जो ये मसाला ऊपर डालते हैं उसकी जो खुशबू है ना यार, वो बहुत कमाल की। मैं आपको खुद बता दूँ, ज़ीरे का अरोमा उसके अंदर बहुत ज़्यादा आ रहा है। तो वो ज़ीरा जिस किस चीज़ में जाता है ना, जब इस तरह की कोई ग्रिल हुई हुई चीज़ हो या पक रही हो मक्खन के अंदर, बड़ा कमाल उसका फ्लेवर आता है यार। ये आ गया जी मसाला इसके ऊपर, स्पेशल मसाला है, इसमें ज़ीरे की खुशबू बड़ी स्ट्रॉन्ग आ रही है। तो फिर दम लगेगा इसको। एक या जी, ये निकल गया बाहर। ये वाला मक्खन आ गया सारा। ठीक है,
ओए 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 ओए, माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। ये जी आ गया हमारा रेडी हो गया, इसको खाते हैं ना। ये वाला पीस उठा लेते हैं, ये फुल गरम है। और ये ओए ओए सुभान अल्लाह, ये देखो ये चीज़ आ गई। ये हमारे पास चिकन आ गया। बिस्मिल्लाह व अला बरकत। सबसे अच्छी बात के अंदर ये है कि इसमें कोई भी चीज़ जो है ना स्पाइसी, ज़्यादा बहुत स्पाइसी नहीं है, मिर्चें फील नहीं हो रही, कोई बिल्कुल भी मिर्चें नहीं लग रही। और चिकन का जो ग्रिल हुआ फ्लेवर है वो भी आ रहा है, और जो बटर के अंदर ये फ्राई हुआ वो भी आ रहा है, क्योंकि दोनों काम इन्होंने 50-50 किए हैं, उस वजह से ना बड़ा कंप्लीट सा फ्लेवर इसका आ रहा है। और जो मसाला ऊपर इन्होंने ऐड किया है ना, वो एक अलग ही फील दे रहा है भाई। और इसके ना अब रायते की सब बातें नहरें, ये देखो चीज़, ठीक है। ये आ गया गोश्त, ये देखो बहुत सॉफ्ट है यार, कितने कमाल तरीके से माशाल्लाह गला हुआ है, बहुत फिट चीज़ लग रही है। ये देखो ये आ गया चिकन, इसके ऊपर जरा हम रायते कैसे नहरें बात है इसको, ये लो ये चीज़। तो जी ये रायते के साथ को डिप कर दिया, इसकी ऑप्टिमम बाइट हम ट्राई करने लगे हैं यार। अब मज़ा आया सही। रायता इन्होंने इसलिए साथ दिया है, कई चीज़ें ऐसी होती हैं कि रायता अगर साथ आ जाए ना तो रायते की टेस्ट की वजह से चीज़ का असल फ्लेवर गायब हो जाता है। लेकिन ये एक फ्यूजन बन रहा है, ये एक कंप्लीट बाइट बन रही है। आप चिकन लें, थोड़ा सा बटर ले लीजिए, जैसे उसके ऊपर रायता ऐसे नहरें मार दें उसके ऊपर, और फिर आप इसको खाना। ठीक है इमरान भाई, बहुत शुक्रिया आपका, आपने इतने प्यार से मैं खाना खिलाया यार। ये जनरल बात है, आपका प्यार ज़्यादा था इसके अंदर, जायका तो आ ही जाता है, लेकिन जो प्यार, जो खुलूस का टेस्ट होता है ना, वो कहीं से नहीं मिल सकता। चलें दुआ में याद रखिएगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, अभी हम आए हैं अकबर तिक्का शॉप के ऊपर, जो कॉलेज रोड के ऊपर मौजूद है। और ये जहाँ पे ना, यहाँ पे बारबेक्यू का फुल सीन चल रहा है। बटर चिकन हमने उनका ट्राई कर लिया, वो बहुत फिट है। यहाँ पे भी हम कोई गोश्त ही खाने आए हैं, और यहाँ पे इनका बारबेक्यू चल रहा है, बहुत कमाल किस्म का सीन है, रश भी काफ़ी लगा हुआ है। अभी इनके पास जाके वो ट्राई करते हैं। जाती तो वैसे आप इस तरफ आएंगे तो ये सामने है अकबर तिक्का शॉप। ये जो कबाब बन के आ रहा है, हमारा कबाब पूरे हो गए भाई। भाई हमारे दादा वो रेडी पे लगाते थे। आपके दादा वो रेडी भी लगा हाँ जी, रेडी पे लगाते थे। फिर बाला साहब ने छोटी दुकान ली, फिर बड़े भाई की बारी आई, उसने बड़ी दुकान ली। अच्छा, फिर ऐसे ही चल रहा है, 400 चल रहा है। माशा, ये दुकान आपने ली है? ये दुकान हमने ली है। माशाल्लाह, ठीक है, अल्लाह बरकत है आपके काम में। अल्लाह ताला बड़ा ये प्यारे भाई, अब मैं तकरीबन 60-70 साल हो गए हमें। 60-70 साल हो गए माशाल्लाह। इसमें ना एक मिक्सर है, इसमें इन्होंने जो है पहले पानी था, पानी के अंदर पका के अदरक लहसुन और टमाटर रखा हुआ था, और साथ में इन्होंने इसके थोड़े मसाले ऐड कर दिए, कुटी हुई मिर्च है, हल्दी है, नमक है, और ज़ीरा और धनिया। ओ हो, ये ग्रेवी इसके ऊपर गिरती है ना, सिर्फ आग उठती है ये। लो जी आ गए कबाब इसके अंदर। ओह, बीफ कबाब की कढ़ाई बन रही है ये। इनका जो माहौल है ना अंदर, ये फुल इंग्लिश है। ये देखो, इंग्लिश नहीं देसी माहौल है ये इनका हॉल है, और ये सिटिंग है ऐसे। ये कढ़ाई आ गई है बीफ कबाब की। ये हमारी मलाई बोटी है, और वो हमारा कबाब और चिकन टिक्का, तो ट्राई करते हैं अभी। ये चिकन टिक्का और ये बीफ का कबाब है। ये बीफ टिक्का है। अच्छा तो जी, ये इनकी बीफ बोटी है, देखो ये, इसको ट्राई करते हैं। अभी इनकी जो बीफ कबाब की है ना, वो डबल होती है। वो दिखा यार, क्या बीफ टिक्का है यार ये। ये देखें आपको, ये बीफ कबाब इनका ट्राई करें, इसका मज़ा आता है गरम गरम खाने का। इधर लाडियाँ चल रही हैं यार, मुझे पहले बीफ टिक्के का फ्लेवर तो लेने देते यार। वाह यार, ये इसका बीफ टिक्का और कबाब असल में मसला ये आपने अगर इसका मज़ा लेना है ना, तो ये आपने गरम गरम खाना है, सीख उतरे हैं, ये आपके मुंह के अंदर जा रहे हैं यार। बहुत कमाल का कबाब है यार, बीफ टिक्का इतना कमाल है, मैं उसका मज़ा ले ही रहा था, फिर कबाब ऊपर से आ गया भाई। एंड है, नेक्स्ट लेवल चीज़ है ये, बहुत फिट माशाल्लाह। जो बहुत नरम होता है, उसमें चर्बी ज़्यादा ऐड हुई होती है, इसीलिए वो बिल्कुल हाँ। अंदर करने में घुल जाता है। ये लोग हाँ, समझते हैं कि ये वो वो ये उस तरह का नरम नहीं है, लेकिन इसका जो टेस्ट है यार, इसका जो फ्लेवर है ना यार, बहुत कमाल है माशाल्लाह। जो बाहर की लेयर है ना, सिर्फ वो हार्ड है, अंदर से बहुत सॉफ्ट है ये। और ये थाई की मलाई बोटी है।
मतलब मलाई बोटी जो असल वो बनती है सीने के पीस की, नहीं थाई की बनती है। सीने की बनती है, अब थाई की बनती है। आपको पूरे कराची में थाई के पीस की मलाई बोटी नहीं मिलेगी। कराची में नहीं बनती। सर जी मलाई बोटी है ही सीने के पीस की। अच्छा। लेकिन गुजरावाला में जो थाई की जो इंट्रोड्यूस करवाई वो अकबर वालों ने करवाई। अच्छा, मलाई बोटी असल जो है ना वो सीने की ही बनती है, ये थाई का प्रेजेंट। इन्होंने कॉन्सेप्ट स्टार्ट किया थाई वाला। लो जी ये मलाई बोटी है। इसका भी आप एक मिनट यार, पहले एक चीज़ का मज़ा लेने दो। अभी उनका मज़ा पूरा नहीं हुआ, अगली चीज़ आया लेके आया। असल में गुजरावाला के लोगों की आदत है बात खिलाई जाओ खिलाई जाओ खिलाई जाओ। ये जो है ना यार बड़ी कमाल की मलाई बोटी है। इसमें सॉफ्ट देखो ना, मलाई बोटी जो होती है नॉर्मली उसमें होता है कि सॉफ्ट सा माइल्ड सा फ्लेवर आ रहा होता है। इसमें माइल्ड नहीं है भाई, इसका टेक्सचर ज़रूर माइल्ड है, टेक्सचर बहुत इसका सॉफ्ट है, लेकिन जो इसका फ्लेवर आ रहा है ना वो थोड़ा पंचिंग फ्लेवर है इसका। इसमें मिर्च का थोड़ा सा किक आ रही है, मिर्चों की मसाले की किक इसमें अच्छी आ रही है और वो बिल्कुल भी बुरी नहीं लग रही। ऐसी चीज़ है ये देखो कमाल की सॉफ्ट है यार, ये सॉफ्ट बहुत सॉफ्ट है ये। सर लोग ऐसे तोड़ते हैं ऐसे तोड़ते हैं, चक मारे खाने वो का। भी नहीं पता सर जी। इसका जो है ना जो विंग्स है, हाँ इसका सर जी आसान तरीका ये है कि आपने ये किया, ये इधर उधर करके दिखाओ क्या मेरे को यार। ये पूरा जो है देखो ना आपके आ जाएगा, कोई बोटी इसके अंदर नहीं लगी रहेगी। ये पूरी बोटी आपके हाथ में आएगी, ये इसका तरीका है। यार ये स्ट्रीट फूड हैक्स बताता है भाई और कमाल बता रहा है भाई। मैं ये आप ही खाएगा। नहीं यहाँ भी खाओ, मैं ये तोड़ के खाऊंगा। ओ हो असल भाई मज़ा इनके मसाले में, कमाल का टेस्ट है यार इनका, बहुत कमाल माशाल्लाह। मुझे लाहौर से स्पेशली कहा गया था कि गुजरावाला जाओ अकबर का टिक्का आदमी खाना है। यार बीफ टिक्का तो ख़त्म है भाई, और ख़त्म ही हो गया, और ख़त्म ही हो गया, मतलब ख़त्म हो गया, ख़त्म हो गया। हमारे पास कबाब कढ़ाई है, ये बीफ के कबाब है उसकी कढ़ाई बनाई हुई है। ठीक है, इसको यहाँ से ट्राई करते हैं। ये आ गई बीफ का कबाब, और ये इसके पास सारा कुछ मज़ा ऐसे ही लगा, मज़ीद कुछ है नहीं इसके ऊपर लगाने के लिए। ये लो ये इसको ऐसे आ गया, ठीक हो गया। मैं फिर भी बता रहा हूँ, ये जो कबाब तो बन गया, कढ़ाई तो बन गई है, लेकिन जो असल जो बन के आ रहा है ना पीछे से वो बारबेक्यू बन के ही आ रहा है। उसको आगे कढ़ाई भी मज़ीद कर दो तो वो ओवर कुक हो जाएगा। और चीज़ मेरे हिसाब से जो है ना बारबेक्यू इज़ परफेक्ट। असल चीज़ जो है ना वो इसकी बारबेक्यू हुई है भाई। तो अगर आप यहाँ पे आएँ, मेरी रिकमेंडेशन, बाकी यहाँ पे जो भी लोग कहते होंगे, मैं अपनी ज़ाती राय आपको बता रहा हूँ कि मेरे हिसाब से सिर्फ बारबेक्यू खाने वाला है, बारबेक्यू खाएँ। अगर उसकी कढ़ाई बन जाएगी ना तो बारबेक्यू का जो असल फ्लेवर चला जाएगा इसमें से। तो भाई मेरी रिकमेंडेशन में तो यही है कि आप इसकी बारबेक्यू भी ट्राई करें। मुनीर भाई सर अखीर हो गई, अखीर हो गई, मैं सही बता रहा हूँ, एंड हो गया। मैं नहीं बता, मैं अल्फाज में नहीं है, मैं नहीं एक्सप्लेन कर सकता। हमारी मोहब्बत आपके दिल में डाली हुई है। हाँ ऐसे ही बात है, बड़ा अच्छा बनाने वाले लोग ऐसे भी है, लेकिन वो बस मेरे पास अल्फाज नहीं है। अल्लाह जज़ा कहता है। एक मिनट यार, मैं आपको फिर बता रहा हूँ, ध्यान से मेरी बात सुनो। ये अंगूठा ज़िंदगी में 3 काम आता। किस काम आता? लाइक करते नहीं, इधर देखो, इधर आओ। ये अंगूठा ज़िंदगी में 3 काम आता है। जब आप पैदा होते हो चूसने के, जब आपके थंब इम्प्रेशन की ज़रूरत पड़ती है या बायोमेट्रिक की ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ पे, और जब आप साकिब मुबीन के चैनल पे आओ उसको सब्सक्राइब करने के। ठीक है, ऐसे ही करना। भैया मेरा भी तो बता। ओए यार ये अली गाम है, इनका भी यूट्यूब चैनल है, इसको भी सब्सक्राइब कर ले। ये साकिब है, इसका यूट्यूब को फूडी एसएम के नाम से चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर ले। ये बिलाल है फूड पहलवान, 5 किलो अचार खाने वाला, इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। अच्छा जी, अभी ये अकबर टिक्का पे हमने खा लिया है, बहुत कुछ खा लिया है माशाल्लाह। बहुत कमाल का बारबेक्यू है इनका, बहुत कमाल का खाना है। स्पेशल थैंक्स टू अली गाम ब्रिंगिंग अस हियर एंड हाँ ये रहा अली गाम और ये साकिब। तो इन दोनों का भी बहुत शुक्रिया स्पेशल इस एपिसोड के लिए। अगले एपिसोड के अंदर दोबारा आपसे मिलेंगे इंशाल्लाह नाश्ते के साथ, जिसमें फिर ये दोनों इंशाल्लाह साथ होंगे। अगर ये उठ गए, अगर ये सुबह नहीं, वो बात नहीं, मैं नहीं कर रहा वो बात, वो बात नहीं कर रहा। हाँ, तो अभी जो है ना आपसे ये वीडियो हम यहीं पे ख़त्म कर रहे हैं। इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो के अंदर मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। वो ये तो रह गया, ये रह गया, ये भी है। अरे मेरे को तो अंदर लो।